हेलो एवरीवन, अगर आपको छींकों की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, जैसे ही आपके डस्ट नाक के अंदर थोड़े सा भी डस्ट पार्टिकल जाता है तो आपको तुरंत छींकें स्टार्ट हो जाती हैं। उसकी वजह से क्या होता है, आपको कोल्ड भी हो जाता है। कोल्ड की वजह से ऐसा लगता है जैसे आपके नाक के पिछले हिस्से में आपको बहुत ज़्यादा प्रेशर महसूस होता है, ऐसा फील होता है। और आपको बहुत ज़्यादा सोरनेस लगती है, बहुत ज़्यादा ऐसा लगता है छिल गए नाक कोल्ड की वजह से। तो आप ब्रोमियम 30 के 2-2 बूंद सुबह शाम ले सकते हैं, उससे आपको बहुत ही जल्दी आराम महसूस होगा। थैंक यू।